मनुष्य के जीवन की सबसे बुनियादी जरूरत है सांस लेना। हवा में मौजूद ऑक्सीजन हमारे शरीर को जीवित रखती है, लेकिन कई बार ऐसी परिस्थितियां आती हैं जब व्यक्ति खुद से ठीक से सांस नहीं ले पाता। ऐसे समय में एक मशीन उसकी जिंदगी बचाने का काम करती है, जिसे हम वेंटिलेटर कहते हैं। वेंटिलेटर एक मेडिकल डिवाइस है जो कृत्रिम रूप से सांस लेने की प्रक्रिया को संचालित करता है। यह फेफड़ों तक ऑक्सीजन पहुंचाने और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालने में मदद करता है। वेंटिलेटर की आवश्यकता गंभीर बीमारियों में जैसे निमोनिया, अस्थमा, कोविड-19, हार्ट फेलियर, जिसमें सांस लेना व्यक्ति को काफी मुश्किल हो जाता है। बड़े ऑपरेशन के दौरान मरीज को बेहोशी दी जाती है, तब वह खुद से सांस नहीं ले पाता। इस दौरान वेंटिलेटर सांसों को नियंत्रित करता है। दुर्घटना या गंभीर चोटें, दिमागी चोट, रीढ़ की हड्डी की चोट या बेहोशी की स्थिति में आवश्यकता होती है। आपातकाल की स्थिति में जब मरीज का ऑक्सीजन लेवल अचानक गिर जाता है या सांस रुक जाती है। नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर में ट्यूब डालने की जरूरत नहीं होती है। मरीज को मुंह या नाक पर एक मास्क पहनाया जाता है, जिसके जरिए दबाव के साथ हवा और ऑक्सीजन दी जाती है। यह उन मरीजों के लिए उपयोगी है जिनकी हालत बहुत गंभीर होती है। इन्वेसिव वेंटिलेशन में एक ट्यूब सीधे मरीज की नली या ट्रकिया में डाला जाता है। इसमें मरीज को बेहोश करके रखा जाता है। वेंटिलेटर के अंदर कई आधुनिक तकनीकें लगी होती हैं। यह मशीन नियंत्रित तरीके से ऑक्सीजन फेफड़ों तक भेजती है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालने में मदद करती है। मशीन के सेटिंग्स के अनुसार हवा का दबाव और मात्रा तय किया जाता है। डॉक्टर मरीज की जरूरत की और बीमारी के अनुसार वेंटिलेटर सेटिंग बदलते हैं। इसमें अलार्म सिस्टम होता है ताकि मरीज की सांस लेने में कोई समस्या या मशीन की कोई समस्या हो तो तुरंत डॉक्टर को पता चल सके। चुनौतियां: संक्रमण, लंबे समय तक वेंटिलेटर पर रहने से फेफड़ों में संक्रमण, वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया हो सकता है। फेफड़ों पर दबाव, अगर ऑक्सीजन बहुत दबाव के साथ दी जाती है तो फेफड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है। मांसपेशियों की कमजोरी, जब मशीन सांस लेने का काम करती है तो शरीर की श्वसन मांसपेशियां कमजोर हो सकती है। निर्भरता, कभी कभी लंबे समय तक वेंटिलेटर पर रहने से मशीन पर निर्भर हो जाता है और खुद से सांस लेने में कठिनाई होती है। वेंटिलेटर जीवन बचाने वाला उपकरण है। यह बीमारी का इलाज नहीं करता, बल्कि मरीज की सांसों को बनाए रखता है।